छोड़ूंगा नहीं इसको मैं। ये हुई ना बात। क्या नजारा है। हिरण को किसी के होने का संदेह होता है, इसलिए वो वहाँ से चल देती है। इधर शेर जिस पेड़ के पीछे छुपा था वो लासी वाले थे। तेरी माँ की माँ का चुदिया क्या हो गया? पानी पानी। शेर पेड़ से छुटकारा पाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगाता है। उधर शेर को ऐसा करते हुए लोमड़ा देख रहा था। तुझे तो मैं अभी बताता हूँ। तेरी बहन का। शेर के इन हरकतों से अब दोनों एक दूसरे से चिपक चुके थे। गली गली तेरी लाज जल। दोनों एक दूसरे से छुटकारा पाने के लिए बहुत तपस्या झेलते हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। अरे क्या करूँ मैं इसका? क्या करूँ? लोमड़ा शेर को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं था। तू मुझे छोड़ के मत जाना बाबू। लोमड़े के इन हरकतों से शेर का दिमाग आउट ऑफ कंट्रोल जा रहा था, इसलिए शेर भी हे प्रभु